बचपन का वदा। हवेली के पिछले सहन में वही पुराना आम का दरख्त आज भी खड़ा था। शाखें जरा झक गई थीं जैसे बरसों का बोझ उठाए हों। आयशा ने हाथ में चाय का कप थामा और इस दरख्त को देखती रही। यादों की धूप आंखों में उतर आई। अब भी यही खड़ी हो? आवाज ने दिल की धड़कन बदल दी। वो पलटी। हमजा। कजिन थे मगर बचपन में ये लफ्ज़ मानी नहीं रखता था। तब तो बस दो नाम थे, दो हंसते चेहरे और एक दरख्त जिसके नीचे वादे बांधे जाते थे। तुम हमेशा अचानक आते हो, आयशा ने हल्की मुस्कुराहट के साथ कहा। हमजा ने शाने उचकाए। कुछ आदतें वक्त नहीं बदलता। बचपन में दोनों की दुनिया एक ही थी। स्कूल से वापसी, आम के कच्चे पक्के जायके और आयशा की चूड़ियां जो दौड़ते हुए छन छन करतीं। हमजा इसे छुपाता नहीं था कि इसे आयशा की हंसी अच्छी लगती है। और आयशा, वो जानती थी, बस कहती नहीं थी। बड़े होकर क्या बनूंगी? तुम्हारी दुल्हन, वो हंस कर कहती। हमजा संजीदगी से जवाब देता, फिर मैं वादा करता हूं। वादे बचपन में हल्के होते हैं मगर उनकी परछाइयां लंबी। वक्त गुजरा। हमजा शहर चला गया। तालीम, नौकरी, मसरूफियत। आयशा हवेली में रह गई। खानदान, रस्में और वो बातें जो खामोशी में कही जाती है। एक दिन खबर आई, आयशा के लिए रिश्ता देख रहे हैं। हमजा ने फोन बंद किया तो शहर की सड़कें अजनबी लगें। इसने पहली बार माना कि जो दिल में है वो आदत नहीं, मोहब्बत है। वापसी पर दोनों आमने सामने थे। वही आम का दरख्त मगर हुआ में जे कर। तुमने कभी हमें संजीदगी से सोचा? आयशा ने पूछा, आंखें जमीन पर। हमजा ने कहा, मैंने हमेशा सोचा, बस हिम्मत नहीं की। खामोशी बोली, दिलों ने फैसला किया। मगर खानदान, वो कहानियां आसान नहीं होती। इसी रात हमजा की मां ने कहा, कजिन शादी आसान नहीं, बातें होंगी। हमजा ने पहली बार मजबूत आवाज में कहा, बातें वक्त के साथ थक जाती हैं अम्मा। दिल नहीं। घर में बहसें हुईं। कुछ ने साथ दिया, कुछ ने सवाल उठाए। आयशा खामोश रही मगर उसकी खामोशी कमजोरी नहीं थी। वो जानती थी मोहब्बत शोर नहीं मांगती। एक दिन इसने हमजा से कहा, अगर ये रास्ता मुश्किल हुआ तो? हमजा ने जवाब दिया, तो हम आहिस्ता चलेंगे, पीछे नहीं हटेंगे। निकाह के दिन आम के दरख्त पर कुमकुमे लगे थे। बचपन के सहन में आज रोशनी उतर आई थी। आयशा सुर्ख दोपट्टा संभाले बैठी थी। हाथ कांप रहे थे मगर दिल मुतमईन था। हमजा ने निकाह कबूल किया तो आवाज नहीं कांपी। वदा पूरा हो रहा था। रुखसती के बाद वो दोनों इसी दरख्त के नीचे रुके। याद है? आयशा ने मुस्करा कर कहा। हमजा ने सर हिलाया। मैंने वदा किया था। वो हंस पड़ी। और मैंने मान लिया था। शादी के बाद जिंदगी सादा थी। छूटी खुशियां, मुश्तरका फैसले और वो नज़र जो हर बात से पहले मलती। लोग बातें करते रहे मगर वक्त ने साबित कर दिया कि कुछ मोहब्बतें रवायत नहीं तोड़त, बस इसे नया मतलब दे देती है। आम के दरख्त पर अब भी फल आते हैं। फर्क सिर्फ ये है कि अब वो दो नहीं, एक साथ तोड़ते हैं। बचपन का प्यार पूरा हो गया। सुबह की रोशनी सह में आहिस्ता आहिस्ता उतर रही थी। आम के दरख्त के पते हुआ के साथ सरगोशियां कर रहे थे, जैसे बरसों पुराने राज ताज़ा कर रहे हों। आयशा ने बावर्ची खाने से झांक कर देखा। हमजा सहन में खड़ा था, मोबाइल एक तरफ रखे, खामोशी से पौधों को पानी दे रहा था। वो मंजर किसी वादे की तरह पुरसुकून था। चाय ठंडी हो रही है, आयशा ने आवाज दी। हमजा ने पलट कर देखा, मुस्करा दिया। आ रहा हूं।
بس یہ پودا بھی ہمارا ہی ہے، نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ عائشہ ہنس پڑی۔ شادی کے بعد کی زندگی ایسی ہی نکلی تھی، نہ فلمی نہ مشکل، بس ایک ساتھ چلنے کا ہنر۔ شروع کے دن آسان نہیں تھے، ذمہ داریاں، نئے رشتے اور وہ چھوٹی باتیں جو نئے بندھن میں سیکھنی پڑتی ہے۔ کبھی عائشہ کو لگتا حمزہ بہت خاموش ہے، کبھی حمزہ کو محسوس ہوتا عائشہ بہت سوچتی ہے۔ ایک شام عائشہ نے آہستہ سے کہا، ہم بچپن میں زیادہ باتیں کیا کرتے تھے۔ حمزہ نے اس کی طرف دیکھا، تب ہمیں وقت کی فکر نہیں تھی، اب ہے۔ پھر اس نے ہاتھ بڑھایا، مگر دل اب بھی وہی ہے۔ اسی لمحے عائشہ نے سمجھا کہ محبت کا مطلب ہر لمحہ بولنا نہیں، بلکہ ہر خاموشی میں ساتھ ہونا ہے۔ کچھ مہینوں بعد خاندان نے مان لیا، باتیں کم ہو گئیں، دعائیں بڑھ گئیں، جو رشتے سوال تھے وہ سہارا بن گئے۔ ایک دن حمزہ کی ماں نے عائشہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، تم نے اس گھر میں سکون ڈال دیا ہے۔ عائشہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ یہ وہ قبولیت تھی جس کی دعا اس نے خاموشی میں کی تھی۔ شام کے وقت وہ دونوں آم کے درخت کے نیچے بیٹھے تھے، وہی جگہ جہاں بچپن میں وعدے ہوئے تھے۔ اگر ہمیں دوبارہ موقع ملے، عائشہ نے پوچھا۔ حمزہ نے جواب دیا، میں پھر یہی راستہ چنوں گا، تھوڑا لمبا، تھوڑا مشکل، مگر تم تک آنے والا۔ عائشہ نے سر اس کے کندھے سے ٹکا دیا۔ کسی بڑے جملے کی ضرورت نہیں تھی، درخت کی شاخوں سے روشنی چھن کر ان پر پڑ رہی تھی۔ ایک صحن، ایک گھر اور ایک ہی کہانی۔ بچپن کا پیار صرف پورا نہیں ہوا تھا، وہ اب زندگی بن چکا تھا۔